नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों आज अपने पास i10 Hyundai का 2015 मॉडल है 1.1। तो इसमें प्रॉब्लम है कि इसका इंजन जो सिलेंडर है वो मिसफायर हो रहा है। तो इस फॉल्ट को अपन चेक करेंगे और क्लियर करेंगे। तो एक बार मैं गाड़ी को स्टार्ट करते उसके पहले मैं इग्निशन स्विच ऑन किया और साथ में उसका चेक लाइट और सिक्योरिटी लाइट प्रॉपर आ रही है। तो गाड़ी को एक बार मैं क्रैंकिंग करता हूँ। गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दिया, लेकिन देखेंगे तो गाड़ी पूरा मिसफायर हो रहा है। आपको आगे से दिखाता हूँ। तो इसका इंजन मिसफायर हो रहा है और साथ में इसका जो उसमें 4 सिलेंडर है, तो इसके अंदर जो 2 और 3 जो कॉइल है इसके अंदर करंट नहीं आ रहा है, क्योंकि 1 और 2 का एक अलग कॉइल रहता है और 2 और 3 का एक अलग कॉइल रहता है। आपको मैं साथ में दिखा भी देता हूँ। ये इसके अंदर यहाँ पे है, ये 2 का कनेक्शन रहता है, 1 और 4 का, और दूसरी जगह पे 2 और 3 का सेपरेट दोनों कॉइल दिया हुआ है, 2 का। तो इसमें जो इसके अंदर 2 नंबर और 3 नंबर कॉइल है उसके अंदर करंट नहीं आ रहा है। आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ। देखेंगे तो कुछ भी रिस्पांस नहीं है इसके अंदर। और साथ में मैं दूसरा भी निकाल दिया। गाड़ी अपनी स्टार्ट है, गाड़ी स्टार्ट है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो कुछ भी रिस्पांस नहीं है। यहाँ पे स्पार्क होना चाहिए, इसमें भी नहीं आ रहा है, साथ में यहाँ पे भी नहीं आ रहा है। तो यही प्रॉब्लम है और ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। और ये प्रॉब्लम क्यों आता है वो भी साथ में आपके साथ शेयर करूँगा। और ये अभी सिर्फ 2 ही सिलेंडर पे गाड़ी चल रही है। इसका 2 का अपन ने कॉइल निकाल दिया, 2 और 3, और एक दूसरी कॉइल में रहता है 1 और 4। और साथ में और एक आपको मैं बताता हूँ कि इसका जो कॉइल है कभी इंटरनल शॉर्ट हो जाता है ना, तो फिर वो ईसीएम को डैमेज कर देता है, उसके जो बोर्ड है ना, पीसीबी बोर्ड को। तो इस केस में सेम ऐसा ही हुआ था कि इसका जो इग्निशन कॉइल है वो इंटरनली शॉर्ट हो गया था। तो जो 2 और 3 नंबर का एक अलग कॉइल है वो मैंने सेकेंड डाल दिया है। और साथ में आपको मैं प्रॉब्लम भी दिखाता हूँ कि ये प्रॉब्लम कॉइल शॉर्ट होने की वजह से क्या आया है। तो इसका ग्लोब बॉक्स के नीचे इसका ईसीएम रहता है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल। तो ये कॉइल शॉर्ट होने की वजह से ये भी शॉर्ट हो जाता है। तो अभी क्या करेंगे, मैं आपको एक दूसरा ईसीएम है मेरे पास, ये वाला, वो ईसीएम इसके अंदर चेंज करेंगे। तो इसके लिए मैं इसका जो डेटा है वो केटेक से मैं ट्रांसफ़र करूँगा इसके अंदर, और इसको कोडिंग करने के बाद इसको चालू करके देखते हैं। तो ये इसका गाड़ी का ईसीएम है। तो इसका डाटा रीड करके इसके अपन दूसरे ईसीएम के ऊपर मैं राइट कर रहा हूँ और यहाँ पे राइटिंग चालू हो गई। यहाँ पे लिखा है राइटिंग सक्सेसफुली। और एक बार गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। तो फाइनली इसको मैंने कोडिंग कर दिया और अभी एक बार लगा के देखते हैं। ये गाड़ी का ओरिजिनल है और ये अपन ने दूसरा लगाएंगे इसके अंदर। तो फाइनली मैंने फिटिंग कर दिया। सेकेंड ईसीएम है दूसरा और ये गाड़ी का ओरिजिनल है। तो गाड़ी को एक बार मैं स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट हो गई गाड़ी अपनी। नंबर 2 और 3 सिलेंडर नहीं चल रहा था, तो इसके अंदर एक बार मैं चेक करता हूँ। यहाँ पे अभी मिसफायर हो रहा है, मतलब ये करंट आ रहा है और साथ में आप नॉइज भी, आवाज़ भी सुन सकते हैं, टक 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 टक। तो एक बार मैं करंट भी दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे करंट आ गया नंबर 2 कॉइल के ऊपर, साथ में 3 के ऊपर भी चेक करेंगे। तो एक बार 1 2 3 नंबर वाले का अपन निकालते हैं कॉइल, और यहाँ पे भी देखेंगे करंट आ रहा है, देख सकते हैं।
तो ये ECM फॉल्टी होने की वजह से ये प्रॉब्लम आया था। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला रहेगा। वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।